क्या हाल चाल है मेरे भाई। तो मैं बात कर रहा हूँ Infinix 60 Pro 5G के बारे में। तो स्नैपड्रैगन 7 Gen 4 का प्रोसेसर 6.78 इंच की 1.5 के रेजोल्यूशन के साथ 144 हर्ट्ज रेट के साथ की बेस्ट डिस्प्ले, 4500 की पीक ब्राइटनेस के साथ और 6500 वोल्ट की बड़ी बैटरी के साथ 90 वोल्ट का फास्ट चार्जर और 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। एंड्रॉइड 16 पे बेस्ड है, 3 साल के मेजर अपडेट और के सिक्योरिटी अपडेट के साथ बेस्ट परफॉर्मेंस फ़ोन है, बेस्ट गेमिंग फ़ोन है। 35,000 के अंडर में बेस्ट स्मार्टफोन है। अगर आपको इस टाइम कोई फ़ोन लेना हो तो ये सबसे बेस्ट प्राइस रहेगा इस टाइम का।